स्टार्ट। हे गाइस, मैं हूँ त्विशा और ये है मेरी बहन रिति और आज हम अब फैमिली से माशा एंड द बेयर का हाउस लाए हैं। इसमें माशा का घर है और उसके टॉयज हैं। हम ये फैमिली से लाए हैं। तो अब हम इसको अनबॉक्स करते हैं। माशा, ये है उसका घर, उसकी प्यारी सी छोटी चेयर, उसका टॉय बॉक्स और वो यहाँ पे पढ़ाई करती है और ये उसका है छोटा सा डॉगी। अब हम माशा के घर को खोलेंगे। इसका बेड और यहाँ इसका किचन है। किचन नहीं है, यहाँ पे टॉयज होते हैं और ये टॉयज का बॉक्स और ये है माशा। माशा को निकालो, माशा को निकालो। अरे माशा ही निकली। और इसके पास इधर छोटा सा ड्रॉर भी है। नहीं रहा। और ये है माशा। दिखाओ सोमी माशा। माशा को नींद आ रही है। उसको बेड में और माशा कैसे करती है? माशा लगता है मेरा एक दांत टूट गया। मुझे नींद आ रही है, मुझे सोने। अब माशा सोने जाएगी। वो पहले डोर खोल। चलो अब वो दिखाओ मिनी ओसो का। और हम फैमिली से ये सब सामान भी लाए हैं। फैमिली नहीं, मिनी ओसो। खोलो इसको। ये माशा पहन के दिखाओ कैसे पहनते हैं। बंद करिए। अब वो सो। नेक पिलो, मिनी ओसो। और ये कपड़ा पूंछने वाला है मिनी ओसो से। और ये हैंड क्लीन करने के लिए। बस। और ये धृति का पर्स है जो वो लेके गई थी। माशा छोड़ी। अब वो तो लाइक। चलो घर सेट हो गया, दिखाओ। गाइस, ये था माशा का घर। अगर आपको ये अच्छा लगा कमेंट्स में बताना, वीडियो को लाइक करना और अगर आपको ऐसे टॉयज देखने हैं तो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय। बाय बाय। बाय बाय।